तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक सिंगल फेज़ का स्टार्टर है जो कि यहाँ पर आवाज़ कर रहा है, जिसको यहाँ पर आप सुन सकते हैं। यदि आपके पास भी कोई भी ऐसा स्टार्टर है जो कि आवाज़ कर रहा है और उसको आप सही करना चाहते हैं, तो आप घर बैठे उसको कैसे सही कर सकते हैं यह मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। परंतु यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आपको इसको रिपेयर करते समय आपको सावधानी रखनी है ताकि कोई भी बिजली का आपको झटका नहीं लगे। तो यहाँ पे आपको सावधानी से काम करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको इस स्टार्टर को खोल देना है और खोलने के बाद यहाँ पर यदि आपका कनेक्शन चालू है तो उसको यहाँ से बंद कर लेना है। उसके बाद इसको खोलना है और यहाँ पर ये जो स्क्रू देख रहे हैं आपको इस स्क्रू को खोल देना है। जैसे ही हम यहाँ पर इस स्क्रू को खोलते हैं तो यहाँ पर आपको इसका जो ये किट है इसको बाहर निकालने के लिए ऑप्शन मिल जाता है, जिससे कि आप ऐसे निकालते हैं तो यह आसानी से निकल जाता है। अब यहाँ पर इसके अंदर इसलिए आवाज़ आ रही है क्योंकि यहाँ पर ये जो आप इसकी पत्ती देख सकते हैं जो कि तांबे की पत्ती है, इस पर यहाँ पर कार्बन जम गया है जिससे कि आवाज़ करता है। अब यहाँ पर ये जो आपको पत्ते इसको यहाँ पर किसी से पेपर को आपको साफ़ कर लेना है, मतलब कोई भी पेपर लेके आपको इसको सही से साफ़ कर लेना है। या फिर यहाँ पर ये जो पत्ती है वो ज़्यादा घिस गई है तो यहाँ पर आपको इसको चेंज भी करना होता है। परंतु मेरे पास ये जो पत्ती है वो सही थी तो मैंने यहाँ पे इसको साफ़ कर लिया है। आपको भी इसी प्रकार से इन पत्ती को साफ़ कर लेना है या फिर आपको इसको बदल लेना है, जिससे कि यहाँ पर जो कार्बन है वो हट जाता है। साथ में यहाँ पर ये जो पॉइंट है इसका भी कार्बन यहाँ पर आपको इस प्रकार से साफ़ कर लेना है और एकदम बिल्कुल यहाँ पर यदि जंग लगा है तो इसको साफ़ कर लेना है। और साफ़ करने के बाद यहाँ पर नीचे ये जो पत्ती है इसका भी आपको कार्बन साफ़ करना होता है। कई बार ऐसा होता है कि ये जो पत्ती है इसकी जो यहाँ पे पॉइंट होते हैं वो यहाँ पर ख़राब हो जाते हैं, तो इसी स्थिति में इसको चेंज भी करना होता है। परंतु यहाँ पर हम केवल इसको साफ़ इसलिए करें क्योंकि यहाँ पर पत्ती सही है। आपको भी इस प्रकार से सभी को साफ़ कर लेना है और इसके बाद वापस आपको इसको इसी प्रकार से लगा लेना है। जैसे ही आपने इसको खोला था वैसे ही आपको इसकी जो यहाँ पर जो आपको बोल दिया था वो यहाँ पर फिट कर लेना है। और फिट करने के बाद अब यदि आप इसको चलाना चाहते हैं तो अब यहाँ पर आप इसको चलाकर देख सकते हैं कि जब भी आप इसको चालू करते तो अब यहाँ पर कोई भी आवाज़ आने वाली नहीं है। वीडियो यदि आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और भी इस प्रकार के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। थैंक यू।